जंगल में शेर जोर जोर से दहाड़ रहा था। मैं सबसे ताकतवर हूं, सब मुझसे डरते हैं। तभी बंदर हंसते हुए बोला, डरते तो हैं, लेकिन तेरी दहाड़ से ज्यादा तेरे खर्राटों से। तोता बोला, सच में, कल रात तेरे खर्राटे सुनकर पूरा जंगल जाग गया था। शेर शर्मा गया और बोला, ठीक है, अब से मैं खर्राटे भी धीरे लूंगा। पूरा जंगल हंसी से गूंज उठा।